खबरदार, अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की आवाज बहुत ही ज्यादा कम हो चुकी है तो किसी भी मैकेनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है। बस मुझे फॉलो करके वीडियो को सेव कर लो। इसके लिए सबसे पहले अपने फोन में गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। सच में लिखेंगे technukti.com। सबसे पहले वाले लिंक पर क्लिक करेंगे, एक वेबसाइट खुलेगा। सच में लिखो वॉल्यूम बूस्टर। इस वाले पर क्लिक कर कर प्रीमियम आपको डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद इसे आपको ओपन करेंगे और यहां से आप वॉल्यूम को बूस्ट कर सकते हो, 500 गुना तक बूस्ट कर सकते हो। वीडियो पसंद है तो वीडियो को शेयर कर दो अपने करीब दोस्तों के पास जिसका भी फोन का आवाज कम हो गया है। कैसे कर सकते हैं इंक्रीज?